मेरा डिब्बा। अरे बाप रे पिंकी, इसके अंदर क्या कर रही है? चलो इसको घर छोड़ आती हूँ। आइए, चलो मैं यहाँ से भाग जाती हूँ। अच्छा हुआ दादी ने मेरे को गिरा दिया। चलो मैं इसके अंदर आराम कर लेती हूँ। चलो मैं ये बाल्टी का दाना सुअरों को दे आता हूँ। हे भगवान, पापा ये मुझे कहाँ छोड़कर चले गए? चलो यार यहाँ से जाती हूँ। वाह बस, चलो इसके अंदर भी घुस जाती हूँ। चलो मैं ये बांस को गाड़ देती हूँ। हे भगवान, ये लोग मुझे क्यों शांति से रहने नहीं देते हैं? चलो यार यहाँ थोड़ा आराम कर लेती हूँ। चलो मैं ये सबको ले जाकर सब्जी बना लेती हूँ।